आज हम बनाएंगे मिक्स फ्रूट जूस। इसके लिए हमें चाहिए चॉपिंग बोर्ड एंड नाइफ। सबसे पहले हम काटेंगे स्टार फ्रूट। अब हम फ्रूट कटिंग कर रहे हैं। स्ट्रॉबेरी, एंड कीवी। सारे फ्रूट हम डालेंगे जूसर में। अब हम चलाएंगे जूसर को। जूस हमारा रेडी हो गया है। जूस सर्व करने के लिए मेरे पास है ब्यूटीफुल से गिलास। वाओ, ये तो बहुत टेस्टी है। मेरी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर।